बसमन रिम्स असलकुम लरबी बैठक में ख़ुश आमदीद रमज़ानमबारक की मुनासबत से हम शेख अकबर की किताब एजाज़लबियां फिर तर्जमा क़ुरान को पढ़ रही हैं जो कि सूर्य बकरा की तफसीर है तो अपनी पिछली नशस्त में हमने तफसीर सर फातह मुकमल की थी आज हम सुरह बकरा से शुरू करेंगे और शेख़ ने जिस तरह से मख्तसरा तफसर की है अरबी अल्फ के मानी और मुताल हैं उसको आगे लेकर चलेंगे तो दोबारा से ये बात वाजह कर दें कि ये तफसर हमारे पास अरबी ज़बान में है इसका अभी तक तर्जमा नहीं हुआ तो ये अरबी ज़बान की किताब को ही सामने रख के हम इसको देख रहे हैं तो इस हवाले से बस मख्तसरा जो भी मानी होंगे उनको बयान किया जाएगा तो आज की नशेस जो है वो शुरू करते हैं चलें जी बिसमिल्लर रहीम तफसर यसूराबकर तला अलफ़लामी ज़ालिकल किताब अला रई बफ़ी हैदन ललमुती सबसे पहले बिस्मिल्लाह ल्ला। बिस्म बसमिल्लर रहीम तो शेख कहते हैं कि जी मैं पहले भी बता चुका हूँ कि ये बिसमिल्ला जो है वो इस सूरत की आयत है जैसा कि आप पहले बता चुके हैं कि बसमल्ला कुरान मजीद में, में हर सूरत की आयत है और इसको अलहदा से या जायद तस्वर नहीं करना चाहिए तो यहाँ पर भी शेख ने उसी अपने मौक़ की तइद की है तो आगे जो है बिसमिल्ला की मुख्तर सी तारीफ़ है वो हम पढ़ चुके हैं उसको छोड़ते हैं अलिफ लाम मीम पर शुरू करते हैं अलिफ्लाम मीम जो हैं ये हरूफ़ मुकत्त हैं और मुफसरीन में से कुछ लोगों ने या अक्सर या जो भी हैं उन्होंने इसकी कुछ तफसीर भी करने की कोशिश की है और इस हवाले से मुख्तफ आरा भी हैं मुख्तलफ़ भी हैं मुतजाद भी हैं तो शेख चूंकि हरूफ के वाले से भी बड़ी एक समझ रखते हैं तो शेख का मौक़ देखते हैं कि वो अलिफ लाम मीम के बारे में क्या कहते हैं कि जिससे सुरह बकर की इब्तदा है शेख़ फरमाते हैं कि जी ये हरूफ ये मुन हरूफ कि जो सूरतों की इब्तः में आए हैं और इस सूर बकरा में भी आए हैं ये सबूत पर इनका इनको बोला जाता है इनको पढ़ा जाता है इसमें कोई तगैर नहीं है सबूत से मुराद ये है कि इनके ऊपर कोई नुकतः आराब नहीं, नहीं है और बस ये हर हर अलीहद अलहदा से पढ़ा जाता है जिस अलफलामी मतलब इसमें कुछ ये नहीं है कि ज़ेर ज़बर डाल के इसको कुछ मिक्स किया जाए तो कहते हैं कि जी ये वो सकून है कि जिसमें सबूत है कि जिसमें तगैर नहीं है तो कहते हैं कि आप ये सवाल अगर किया जाए कि जी इन हरूफ की दलालत किस पर है तो फरमाते हैं कि ये इस सवाल का जवाब यह है कि अल्लाह ताला ही बता सकता है कि इनसे क्या मुराद है इन हरूफ की दलालत और इन हरूफ़ के बारे में कोई भी बात कि इनका मतलब क्या है ये क्यों है कहते हैं कि ये राय से नहीं बताया जा सकता और अगर कोई राय से इन नरूफ के बारे में बताएगा कि जी ये हरफे अलिफ़ ये है लाम ये क्योंकि लोगों ने ज़्यादातर राह से रा ही से इसकी की है किसी ने कहा कि जी अलिफ़ जो है वो अल्लाह का है और लाम ये है और मी मोहम्मद का है और फिर उसकी अपनी को तफसर कर दी तो शेख कह रहे हैं कि अगर कोई ऐसा बंदा तफसर करता है तो उसका कोई फ़ायदा नहीं है क्योंकि उससे कोई इलम नहीं मिलता और फिर दूसरा कहते हैं कि अल्लाह ताली के कलाम की तफसीर अपने ज़न अपने अंदाज़े या अपनी मार्फत या जिस तरह से आपको समझ में आई है उस तरह से नहीं करनी चाहिए और कहते हैं कि मुफसरीन ने जो इस हवाले से तफसर की है वो इसी तरह की है कि अपना ही बस किसी को क्या समझ आई किसी ने क्या सोचा कि अच्छा इसको अलिफ को बना दू तो को मोहम्मद बना दू तो ये मेरा काम चल जाएगा इल्म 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 तो इल्म इल्म उनकी जहन की हाँ बस जो भी जहन में आया कि किसी ने कहा कि इस तरह कर दो तो शेख कहते हैं कि ये तरीका ठीक नहीं है और ये नहीं होना चाहिए तो अब दूसरा उसके मौजू पे आते हैं कि जी फिर इन इनूफ का एक मकसद क्या है कि अगर समझ नहीं आ सकते तो कुरान जीद में फिर लाए क्यों किए कि हर हाँ, कुछ सूरतों की इब्तः इन से होती है मुकदत से फरमाते हैं इन रूफ का सबब नज़ूल ये है कि कुफ़ार कहते थे ला तस्मऊ लिहाज अल क़ुरआन ए वगौ वल फ़ी है कि इस कुरान को ना सुनो और इसमें अपना रोला डाल दो जो भी कर दो हाँ था, वार था, था है। कि सुनो ना बस इसको तो फिर कहते हैं कि जब वो देखते है कि नबी सल्ला वम पर वही की जाती है तो वो बहुत ज़्यादा मतलब इसमें वो करते मुखालफत करते शोर करते शोर करते मतलब वो उसको नहीं सुनते थे अच्छा फिर कहते हैं कि जब उन्होंने देखा कि जी वही में तो ऐसे रूफ़ आ रहे हैं कि जिनका तो मतलब ही उनको समझ नहीं आ रहा क्योंकि जब कुरान जीत की बाकी वही थी कि वो समझ में आती थी तो वो शोर डाल देते थे अब देखा कि वही में ऐसे रूफ़ आ रहे हैं कि जिस तरह ये अलाम मीम यहाँ मीम आइन इस तरह करके रूफ़ हैं तो कहते हैं कि जब उन्होंने उसको देखा

तो शेख कह रहे हैं कि इन हरूफ का एक मकसद तो ये है सबब नजूल ये है या उससे जो मिलती जुलती इकायद कह लेंगे ये है कि जब वो कुरान मजीद में बहुत ज़्यादा शोर डाला करते थे तो इन हरूफ़ की वजह से वो फिर खामोश हो गए और खामोश हुए तो फिर उनको अगला मौका भी मिला कि वो आयत भी फिर आगे उन्होंने सुन ली वरना तो सुनते ही नहीं थे ना <laughs> <laughs> समझ में आए अल्लाह ताला ने तरीका सही ढूंढा खमोगा तो ये शेख ने इनका एक सबब नजूल बयान किया है बाकी हरूफ़ के वाले से इस जगह पे कोई कलाम नहीं किया कि अली लाम मीम का क्या मतलब है सिर्फ इतना बताया कि अल्लाह ताला की तरफ से अगर अल्लाह आपको बताए तो वही मतलब मुराद होगा उसके अलावा कोई मतलब नहीं लिया जा सकता का मतलब क्या बनता है मुकत्त का ये है ना कि यारूफ़ अलहदल है कथा से है नाग अलग मतलब है ना अलफ को पढ़ा जा रहा है लाम को लेम को कहता है कुछ और भी वजह हो सकती है लेकिन शायद ये भी वजह है अच्छा ये आगे जाल किताब ला रही बफ़ी हैदन लिलमी अब इसमें जालिकल किताब की शरण कहते हैं ज़ा जो है वो इशारा है लाम जो है वो अहद के लिए है और ये इशारा जो नहीं है वो इसी किताब की तरफ है जिसको कुरान कुरजी कहा जाता है जालिकल किताब यानी कि ये, ये किताब हाँ अच्छा फिर आगे कहते हैं ला रई बफ़ी है कहते हैं कि जी ला शक़ फ़ी है रईब जो है वो शक का माना होता है अब इसमें दो अकवाल हैं जालिकल किताब ला रईब फ़ी है इस पर तोफ़ किया जाएगा और आगे से पढ़ा जाएगा हदन लिलमुतिन या ये भी पढ़ा जा सकता है ज़ालिकल किताब उला रईबा फ़ी है हदन ललमुतिन तो पहले का मतलब ये होगा कि ये किताब है कि जिसमें कोई शक नहीं है और मत्तिन के लिए हिदायत है और दूसरे का मतलब ये होगा कि ये किताब है जिसमें शक नहीं इसमें मुतकीन की हिदायत है तो ये जो फ़ी है है ये अगले वाले के साथ आप मिला के पढ़ सकते हैं और पिछले वाले के साथ मिला के पढ़ सकते हैं दोनों तरीके से पढ़ सकते हैं तो शेख कह रही हैं कि, कि कुरान मजीद में इस तरह की मजीद मसाले भी मौजूद हैं तो उसमें से एक मिसाल ये है कि जी सुरह यासिन में जो है मम बसाना मिन मर कदे ना हाज अ माँ व आदर रहमान तो कहती हैं कि यहाँ जो हाजआ के आगे माँ आया है इसको आप पीछे के साथ भी पढ़ के मिला के पढ़ सकते हैं और माँ को आप अगले के साथ भी मिला के पढ़ सकते हैं तो मतलब ये दो सूरते हैं तो आगे चलते हैं आगे पढ़ते हैं कि जी कि अगर हम फ़ी है को इस तरह पढ़ें फ़ी है हदन मुत्तकीन, कि इस में मुत्तकीन के लिए हिदायत है तो कहते हैं हदायत क्या चीज़ है हदायत को कहते हैं शेख अकबर कहते हैं हदायत का मतलब है बयान इस में मुत्तकीन के लिए बयान है इसका मतलब ये हुआ कि ये वो किताब है जिसमें वो बयान है कि जो अल्लाह ताला अपने बंदों को बताना चाहता है और जिसमें उसकी जिस जिसमें उनकी सादत है लेकिन अल्लाह ताला ने यहाँ पर मुत्तकीन का ज़िक्र किया क्योंकि ना फ़ी है हुन दिलमत यह नहीं गाफ़ी लिलना भी भी इस जगह पर तो इस जगह पर मतकीन का जिक्र किया अब मसला ये है कि पहली आयत है और पहली आयत में मतकीन का जिक्र हो गया तो सबसे बड़ा सवाल ये है कि यहाँ पर मुत्तकीन से मुराद के हैं शगै फे हैं कि मतकी वो होता है जो डरता है चौकन्ना होता है और खौफ खाता है मतकी का अब भी मतलब शेख के नज़दीकी है वो बंदा जो चुकन्ना होता है जो किसी चीज़ से खाइफ होता है तो उसका ये चकन्ना होना और उसका ये खाइफ होना उसको किसी मामले की खोज की तरफ उकसाता है यानी कि ऐसा बंदा जो किसी चीज़ का मुतलाशी है जिस पर अभी हक और बातिल वाजे नहीं हुआ तो ऐसा बंदा जो है वो किसी खोज में है किसी तफ्तीश में है किसी किसी चीज़ को ढूंढ रहा है तो शेख फरमाते हैं कि इस जगह पर मुतकी वो बंदा है कि जो हक़ को ढूंढने की तलब में अभी है अभी वो हद तक हक तक पहुंचा नहीं है जस्तजु तो में है जस्तु तो है जिसकी अभी सिर्फ अपनी सादत की जस्तजु में है तो उस बंदे के लिए कुरान में हिदायत है इस आयत का मतलब पूरा ये हुआ कि जो बंदा अपनी सदत की जस्तजु में है हक़ की जस्तजु में है इस किताब में उस बंदे के लिए हिदायत है यानी जो बंदा उसकी तरफ जाना चाहता है दूसरी सेंस में ये नहीं है कि वो उसके मुखालिफ हो और उसके, उसके लिए इस कुरान में हिदायत हो ये नहीं है हाँ यानी जो बंदा जाना चाहता है उसके लिए हिदायत उसके लिए हिदायत है और जाना वही चाहेगा जानने से मरा दिया कि वह बंदा फ़िलहाल अभी ममिन नहीं है मुमिन नहीं है तभी ढूंढ रहे ढूंढ रहे अगर ममिन हो तो फिर तो उसने पा लिया तो कि मान लिया तो फिर तो पा लिया ना ये उस बंदे के लिए है कि जो अभी तक ममिन नहीं है अच्छा जी शेख अकबर ने वो बात आगे कर दी है कहते हैं कि वाला यश तरे तो في मुतकी होना इस जगह पे जो मुतकी का लफज आया है तो इसमें इस नहीं है, कि वो हो। वो नहीं है नहीं ना, ना। मोमिन तो तो होता तो फिर तो ईमान करता ना आ, ये थो खोज थो। वाले के लिए पहले सोच रहा है मुसलमानियत में हक को पाना चाहता है ना हक को पाना चाहता है सोच रहा है वो हक को ही पाएगा ना मुसलमानियों उसको क्या पता है मुसमान होना है कि नहीं कहते हैं कि जो बंदा हक़ को पाना चाहता है उस बंदे के लिए इस किताब में हदायत है ये उस पहली आयत का मतलब है कि ज़ालिकल किताब उल्लाई बफ़ी उदनमुतिन अच्छा फिर शेख ने कहा कि जी वो मोमिन भी नहीं है क्योंकि वो साहिब नजर है साहिब तलब है और साहिब इसफ़ है यानी कि साहिब नज़र है ढूँढ रहा है साहिब तलब है जो तजु में है और इस्तिकाफ़ का मतलब होता है कि मानी को देखना उनमें गौर करना और उनसे चीज़ें निकालना और अगर उस पर यह चीज़ वाजे गई यानी कि हक वाज होगा तो फिर ईमान लाएगा ना फिर ईमान लाएगा जब ईमान लाएगा तो फिर उसको तकवा भी मिल जाएगा वो वाला तकवा का जो दूसरा मतलब है वो भी मिल जाएगा और ये जो उसकी खोज थी ये भी जो उसकी वो उसमें उसको सिला मिलेगा ठीक है फिर बाकी सारी चीजें में आ जाएगा चीज़ें मिल जाएंगी जब ईमान लाएगा ईमान लाएगा बात ईमान लाएगा फिर मुसलमानियत में भी आ जाएगा फिर वो सारी चीजें आगे आगे बिल गईबे अब ये मुत्तकियों की सिफ्त बयान की गई है इसल में क्योंकि मुत्तकी से आगे चल रहे हैं ना ला रही बफी उधनमुतकीब अब इसका शेख़ क्या कहते हैं जी कि ये मुत्तकियों की सिफ्त है ठीक है जैसे कि अल्लाह ताला ने फरमाया उलाई का अदम रब हिम फिर फरमाते हैं कि यहाँ पर मालूम की दो किस्में हैं एक वह मालूम हैं कि जो अकूल अपने खुद से हासिल कर सकती हैं किसी खबर के अलावा किसी शरीयत के अलावा किसी नबी के बताने के बगैर खुद अकूल मतलब खुद बंदा ढूंढ रहा है तो जहरी बात है कि अपनी अकल में तो तो इस्तेमाल करेगा जब अपनी अकल इस्तेमाल करेगा तो किसी नतीजे पर भी पहुंचेगा तो शायद खैर ये मालूम की दो इकसाम हैं एक वो मालूम हैं कि जो अपन बंदा अपनी अकल से हासिल कर सकता है उनमें क्या है कि जी वाला तला के वजूद की मार्फत हासिल कर सकता है व अल्लाह ताला के तोहीद की मार्फत हासिल कर सकता है अपनी अकल से और वो अल्लाह ताला के लिए उसकी जलाल और कमाल वाली सिफ़ात जो है उनका अकल से इस बात कर सकता है ठीक है जनाब और कहते हैं कि जी दूसरी वो चीज़ें हैं कि जो वो अपनी अकल से हासिल नहीं कर सकता तस्वीर वो भी वही बात हाँ वो कौन सी हैं जी वो वो ख़बरें वो चीज़ें हैं कि जो किसी नबी के बताने से होंगी या लल्ल तला के बताने से होंगी या वही से होंगी या इलाम से होंगी जो भी आप उसको कह लें तो अकल से जो चीज़ें हासिल होती हैं वो और जो अकल से हासिल नहीं होती वो दोनों इसमें आ गई फरमा रहे हैं कि जो चीज़ें अकल से हासिल नहीं होती वो गैब है जो अकल से हासिल होगी वो तो पा लिया मुझने कहती हैं जो चीज़ें हासिल नहीं होती वो ग़ैब हैं जो ग़ैब हैं वो खबर से असल होती हैं और जो खबर से असल होती हैं उनके लिए है कि अल्नू अबिलबे कि ये वो लोग हैं जो गैब पर ईमान लाते अब तो मतकी भी तखस होगी कि वो मुतकी नहीं कि जो सिर्फ अकल से हासिल करने की कोशिश कर रहा है कि इसमें से हिदायत निकाल लेगा नहीं वो मुतकी इसमें से हिदायत पाएगा कि जो ग़ैब पर भी ईमान लाएगा देखो ना कितनी ज़बरदस्त तख्सीस ही होगी फ़ौरन से पता चल गया सब के लिए नहीं है मुतकी ठीक था कि अब अक़ल से भी कर रहा था लेकिन अक़ल सिर्फ उसको फ़ायदा नहीं दे सकती हाँ। कि वो कहे कि जी मैं नबी बे मान नहीं लाता तो कुरान से मुझे तहत मिल जाएगी नहीं मिलेगी क्योंकि कुरान ने अगली आयत ही यही कही है कि अल्लाजीन अमिन अबिल और शेख ने उसकी तफसीर कर दी है कि गैब वो है कि जो अकल से हासिल नहीं हो सकता जो अक़ल से हासिल हो गया वो तो गैब नहीं है ना वो तो उसके लिए हाज़िर हो गया और गैब वो है कि जो अल्लाह ताला के बताने से ही हासिल होता है आगे धीस लेके आई हैं कि फ़ी हा माँ ला आन रत वला हज़ू न समेत वला ख़तरा ला कल्ब बशर के जन्नत में वो कुछ है जो ना किसी आँख ने देखा है ना किसी कान ने सुना है ना किसी बंदे के दिल पर उसका ख्याल गुजरा है और इसी तरह हूर उन मकसूरात उन उनक़याम ये सब गैब की बातें हैं कि गैब में वो कुछ है क्योंकि जन्नत भी जो बेसिकली जन्ना जो लफ्ज़ है वो हिजाब कहते हैं ना हिजब का मतलब है गैब में जो हिजाब में जो आपको इतराक नहीं आप कर सकते जन्नत जन्त जन्त के अंदर जो चीज़ें वो तो फिर उससे ज़्यादा में हुई हैं हमें जन्नत अगर अभी अभी तो तक हमारे एक हिजब है इसका मतलब ये हिजब है तो उससे अंदर की जो चीज़ें हैं जन्नत के अंदर हो रही हैं बाग़ा हैं जो चीज़ें वो तो फिर उससे ज़्यादा हिजाब में हुई हैं इस तरह के अल्लाह ताला ने फरमाया कि हूर उन फिल खयाम के वो हो रही हैं जो कि खैमों में वफ़ी हफ़ा के हत व नख़ल व रुमान इसमें बाग़ा हैं और इसमें अनार है और इसमें बाकी फल हैं या इस जैसे कि दूसरी चीज़ें तो गैब की ये तशरी है अजीन अमिन बिल गैब उसके बाद अब यकीम न सलाता यकूल मू नश अत हा कमा कि वो लोग जो नमाज को कायम करते हैं अब जो गैब पर ईमान लाया तो किसी नबी तक तो पहुँच गया ना नबी तक पहुँचा तो शरीय तक भी पहुँच गया और शरीय तक पहुँचा तो नमाज तक भी पहुँच गया तो ये चला तो मुत्त से था लेकिन ऐसा ऐसा वो उधर पहुँच गया कहते हैं जी वो कौन लोग हैं वो यकीन हूँ अब ये यकीन पे बड़ी एक तो बहस चलती है, है ना सुफिया तो के तो हल्के में तो बहुत ही ज्यादा चलती है, नमाज करने है वो हैं। हैं। जी ताला तो में कहता है नमाज <coughs> कायम करो नमाज पढ़ने की तो बात ही नहीं करता मतलब जो लोग भी खास तौर पर ये सूफिया के ग्रुप्स में या ग्रोह में ऐसे लोग बहुत ज्यादा है की जो नमाज ना पढ़ने की एक दलील कहती है हम तो हर टाइम ही पढ़ रहे हैं हमें तो बार बार फिर बार बार पढ़ने की क्या जरूरत हमारी तो पक्की कायम होगी तो उस सेंस में फिर अब शेख अकबर भी जहरी बात है यकीम उनसलात की तफसीर कर रहे हैं ना तो उसकी तफसीर आप ये देखते हैं कि ये वो ज़ुवी हैं कि जो सबसे बड़े ज़ुवी हैं किसी को इसमें शक नहीं है कि यार इस, इन से बढ़ कर किसी के पास अल्लाह ताला के वाबी वाहू हो सकते हैं वो तो कहते हैं कि जी वो लोग हैं यकीम उ नसलात में वो आते हैं कि जो उस नमाज़ को वैसे अदा करते हैं इकमाल पर इतमाम पर कि जैसे उनको हुक्म दिया गया और फिर कहते हैं कि असलात में जो अलिफ़ और लाम आया है वो तारीफ़ के लिए है और यहाँ पर सलाद से मराद मशरू सलात है यानी कि शरीयत में जिसको नमाज हम उर्दू में कहते हैं ये लघवी सलात नहीं है कि जिसका मतलब दुआ करना है या कुछ भी करना है तो फिर फरमाते हैं कि जी अगर अब ये कि इसको ठीक तरीके से इसकी कमाल सूरत पर किस तरह से अदा किया जा सकता है तो उसके तीन आवाज हैं पहला हाल ये होगा कि एक बंदा जो अकेले नमाज पढ़ रहा है वो ठीक तरीके से उसकी रुकू अदा करे सजूद अदा करे जो कुछ उसमें पढ़ने का हुक्म है वो करे जिस तरह से करने का हुक्म है जिस तरह से शरीयत ने उसे बताया है वैसा करे अगर एक बंदा ऐसा करेगा तो वो यकीन सलात में तो, मतलब ठीक तरीके से किया तो आ गया दूसरा ये है कि जी कोई इमाम के पीछे पढ़ रहा है इमाम जैसे करेगा फिर उस तो वो भी कहते जैसे इमाम कर रहा है वैसा करे इमाम से कबल सर ना उठाए जो भी अदीसें सारी आई हैं वो करेगा तो इसका मतलब है कि उसने ठीक तरीके से नमाज को पढ़ा तीसरा कि जी जमत में पढ़ रहा है अच्छा वो इमाम के साथ अकेला था और ये अब जमात के साथ पढ़ रहा है तो फिर उसने कहा कि जी सफ़ का इल्ज़ाम मतलब सफ़ किस तरह सीधी होनी है घुटने किधर होने हैं बाकी नमाज की जमात की जो भी लवाजमात हैं जब वो उस तरीके से करेगा कि जिस तरह से शरीयत ने बताया तो ये युति तुम्न नशातहा उसको पूरी ठीक तरीक़े से अदा करेगा और यही वो लोग होंगे जिन्होंने नमाज कायम की अच्छा जी आप शेख अकबर नमाज़ असलाद के लघवी मतलब की तरफ आते हैं कहते हैं कि जी सलाद को सलाद क्यों कहा जाता है एक तो बड़ा मशहूर लघवी मतलब है सारों को पता है कि जी सलाद जुनिया दुआ के मानों में आती है रहमत के मानों में आती है लेकिन एक सलाद का दूसरा मतलब भी है जो कि घोड़ दौड़ से घोड़ों की दौड़ से मखसूस है कि जो घोड़ा पहले जीतता था तो उसको कहते थे ये सबक है और जो घोड़ा दूसरे नंबर पर आता था तो उसको कहते हैं ये मुसली है यानी कि दूसरे नंबर पर है तो शेख कहते हैं कि जी सलाद को नम, इसम यानी कि इसको सलाद का लफ्ज़ इस वजह से भी कहा गया क्योंकि ये शहादत तोहीद के बाद दूसरा मरतबा है क़ुर अरकान इस्लाम का नमाज सबसे पहला है वो है तो ही नमाज फिर नमाज, नमाज फिर रोजा फिर जक़ात फ दूसरे नंबर पे नम्ण नम्ण इस वजह से इसको सलाद कहते हैं और फिर वही मिसाल दी कि जी तो घोड़ा दूसरे नंबर पे आता था तो उसको मुसली कहते थे तो कहते हैं हदीस ये है कि बोनी इस्लाम वम सिन् इस्लाम की बुनियाद पांच चीज़ों पे है एक गवाही के ला लाला और दूसरी कामत उस सलाद की नमाज का कायम करना था चूंकि दूसरे नंबर पे आ गई तो इस वजह से भी इसको सलाद कहा गया अच्छा फिर फरमा रहे हैं कि यहाँ पर भी दूसरे नंबर पर ही आई है क्योंकि पहले नंबर पर आया कि जी यू गई अभी दूसरे नंबर पर आया होगी युमन असाला तो कहते हैं यहाँ पर भी तो आप देखें तो दूसरे नंबर पर आइए इस लिहाज से भी ठीक होगी कि ईमान पहले नंबर पर आए नमाज दूसरे नंबर पर है फिर आगे ईमान के बारे में बताया कि जी ईमान क्या है ईमान जो है वह तस्दीक है और ईमान जो है कि वह नूर है कि जो अल्लाह तला अपने बंदों के दिल में डालता है तो यहाँ पर इस मकाम तक हमने इस आयत है। अच्छा दूसरी आयत अभी चल रही है तीसरी आयत बन के चल रही है इसी को आगे कंटिन्यू करते हैं उसके बाद थोड़ा सा एक वफ़ा करते हैं तीसरी आयत है व मिम्मा इसी को आगे यानी कि यकीम न नस सलाद के आगे है व मिम्मा मा रजक ना हम यून फ़िकून साथ ही तीसरी चीज़ आ गई कि जो हमारे दिए गए रज़ में से ख़र्च करते हैं अब इसमें जो शेख ने यून फ़िकून का मतलब बताया है ना मैं कहता हूँ कमाल बताया अगर बंदा इस मतलब को समझ ले तो ज़बरदस्त है कहते हैं जी मिन यहाँ पे तबीन के लिए यानि वजात के लिए इसका एक रुख तबीज़ के लिए भी हो सकता है कि मिन का मतलब मिन के दो तीन मतलब इसमें एक तबीन एक एक तबीज़ है ये अरबी लुगत के वाले से जो लोग जानते हैं वो समझ जाएंगे कहते हैं कि इस आयत में उसकी तारीफ की गई है कि जो खर्च करता है लेकिन यहाँ पर यह नहीं बताया गया कि जी हलाल से रिस्क उसने लिया या हराम से लिया खर्च किया वो सिर्फ खर्च करने की बात है तो कहते हैं कि हलाल और हराम का फ़र्क जो है वो आया अल्लाह ताला ने एक और आयत में फ़रमाया वो फ़रमाया कि बकी यतल्ला ख़ैरल इन गुन तुमीन कि जो हलाल रिस्क ख़र्च करना है वो इस आयत से है लेकिन इस टोपेली आयत है उसमें तो बस जनरल बताया गया कि जो हमारे दिए गए रिस्क में से खर्च करें कहते हैं कि अगर कोई मोमिन बंदा नाफ़रमानी से माल यानी कि माल हराम कमाए फरमा जो कि इस कदी आयत में इस जगह पर जिक्र नहीं है ना कि हलाल से कमाया या आराम से कमाया तो कहते हैं कि अगर कोई मोमिन बंदा अल्लाह ताला की नाफरमान नाफ़रमानी से हराम रिस्क कमाए या हराम माल कमाए रिस्क तो नहीं कहना चाहिए उसमें तसरफ करे उसमें से खर्च भी करे उसमें से अपने विरासत दारों को भी दे उसमें से बैतलम को भी दे सदका भी कर दे उसमें से तो वो भी इस आयत में आ गया क्योंकि तौर ने इस शायद में तो नहीं बताया कि अब आते हैं लफ्सकून क्योंकि असल चीज़ तो यह है ना कि फिकून क्या है यून फिकून का मतलब क्या है क्योंकि यून फिकून का मतलब समझ में आ गया तो फिर तो काफी चीजें जो है ना इस हवाले से समझ में आ जाती है कहते हैं जी अल्लाह तकून का यहां पर जिक्र किया है और यून फिकून है नफाक दाबा हज़ा हलकत कि हम अरबी में कहा जाता है कि जब कोई जानवर मर जाए तो उसको कहते हैं नफकत दबा यानी कि वो चीज़ मर गई खलाक होगी ख़त्म होगी कहते हैं इसी तरह हदीस सही हदीस में भी आया है कि अल्लाह ताला ने जिसे माल दिया और उसने माल को इस इस तरह से खर्च किया तो कहते हैं जब माल को इस तरह से खर्च किया तो ख़त्म कर दिया ना माल पीछे बचा तो कुछ भी नहीं जब खर्च किया तो ख़त्म हो गया तो यूनफक्न का मतलब है कि जो अपने माल को ख़त्म कर देते हैं ज़्यादा लफ्ज़ों में खर्च करना मतलब ख़त्म करना।, करना ये तो कहते हैं कि जी अल्लाह जीत यहाँ पर यूनफक्न का मतलब है खर्च करते हैं वह मिम रज़क ना हम चे कह रहे हैं कि अल्लाह तला ने यह नहीं कहा कि जो अपने मालों में से खर्च करते हैं कि उन मालों में से खर्च करते हैं जो मैंने उनको दिया हमने उनको दिया उनका अपना माल तो है कोई का दिया माल है अल्लाह ताला का दिया ही माल है क्योंकि वो आगे फिर एक और आयत भी ले गए व अनफिको मम्माल मुस्तलफी नफ़ी के उस माल में से खर्च करो जो हमने तुम्हें दिया है यानी कि तुम सिर्फ वकील ही हो एक वकील की हैसियत इतनी है आ, जो मौकल मौका बताया बताया आपने करने का हाँ आगे आपने कर नहीं करना तो इसी तरह कहते हैं कि उनको अजर भी जो मिलेगा वो वकील का ही मिलेगा कि अगर वो पूरा उसी तरह से करेंगे जैसा मोकल ने बताया है यानी कि अल्लाह ताला ने उसको जिस तरह से बंदों को बताया कि खर्च करो अगर वो खर्च करेंगे तो जिस तरह से वकील को अजर मिलता है उसी तरह से इनको भी अजर मिलेगा फिर शेख अकबर ने ज़रा ये यून का जो नफा का है उसकी थोड़ी सी लघवी तौर पर आगे देखा है कि जी इससे क्या मुराद है तो कहते हैं कि जी नफा का उस सुरंग को कहते हैं कि जिसमें जानवर जो नहीं है वो दो सुरंगे बनाता है बिल बनाता है तो दो उसकी रखता है एग्जिट एग्जिट एग्जेट रखते दो रखता है कि इधर से दाखिल होता है तो उधर से निकल जाता है मतलब दो रखता है कि अगर एक बंद भी हो जाए तो दूसरा तो कम से कम कलर है तो उसको नफक कहते हैं मुनाफिक भी इसी वजह से कहते हैं कि उसके दो मुंह होते हैं कि एक तरफ जाता है तो उनकी बात करता है दूसरी तरफ जाता है तो उनकी बात करता है तो ये वो मुनाफिक नफक और ये नफकत ये तीनों इसमें से शायक ने कहा इसके दोनों रुख हो सकते हैं आगे आयत भी लेके आए हैं फ़नस्तः अन तप तगी नफा कनफिल अर्ज तो वो आयत नफा का वाले से लेके आए हैं आगे शेख फरमाते हैं कि आप जो दूसरा सवाल है यहाँ पर कि लोगों का इस बारे में इख्तिला है कि रिस्क किसे कहती है हराम भी रिस्क होगा या नहीं होगा या सिर्फ हलाल ही रिस्क होगा तो कहते हैं इस बारे में लोगों की दो राय हैं किसी ने कहा कि जी जो भी उसको मिल रहा है हलाल है हराम है उसके लिए रिस्क है तो जो जिसने ये रिस्क कहा तो है तो उसने कहा कि जिस तरह से भी वो खर्च कर रहा है ठीक है तो दूसरों ने कहा कि नहीं जी हराम रिस्क नहीं है हलाल रिस्क है तो अगर वो हलाल रिस्क में से ठीक अल्लाह ताला के लिए खर्च कर रहे हैं तो वो ठीक है मतलब ये दो लोगों की उसमें शेख ने राय कह दी अपना मेरे ख्याल में ज़िक्र नहीं किया तो ये मेरे ख्याल में तीन आयात जो नहीं हैं ये पूरी हुई हैं अभी तो आगे इसको चलेंगे मेरे ख्याल में एक दो मिनट का वफ़ा करते हैं अगर किसी का सवाल आया जो भी हैं वो भी देख लेते हैं उसके बाद इसको देख लाएंगे